टाइम से जो कफ खांसी हो रही थी उसके लिए बेस्ट इलाज जो है हनी टच के सिरप है। इसमें डला हुआ तुलसी, मुलेठी एवं बनशपा। काफ़ी रिलीफ मिला मुझे इससे। बहुत खांसी हो रही थी, मैं बहुत परेशान हो रहा था खांस खांस के। तो इसमें हनी भी डला हुआ है, शहद है जो कि एकदम तुरंत राहत देता गले को, तुलसी है, मुलेठी है, सुंठी, बनफशा। काफ़ी अच्छा फास्ट रिलीफ फॉर्मूला बनाया है ये डाबर हनी टच ने। और बच्चों के लिए जो है इसमें नो अल्कोहल है, सेफ्टी है आराम से। बच्चों के लिए इसके जो है 1 टेबल स्पून है सिर्फ, और बड़ों के लिए 2 टेबल स्पून ले सकते हैं दिन में 3 से 4 बार, और बच्चों के लिए 3 से 4 बार। काफ़ी अच्छा मेरे को रिलीफ मिला। अब भी मैं काफ़ी आराम से बोल पा रहा हूँ। बहुत गले में प्रॉब्लम हो रही थी, खांस खांस के मैं परेशान हो गया था। तो थैंक यू।